तो अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है आलियान और आप देख रहे हैं टेक्निकल आलियान। दोस्तों, आज मैं ले आया हूँ i7 मिनीज़ अनबॉक्स करने के लिए। तो चलिए चलते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं ऊपर बनी हुई है हमारे एयरपोर्ट्स की पिक्चर और यहाँ पे लिखा हुआ है i7 मिनीज़ TWS। ये देखिए, और इस यहाँ पे सारे फीचर्स लिखे हुए हैं, ये सारे कलर्स हैं। दोस्तों, मुझे इनमें से कोई भी पसंद नहीं आया, ये ज़्यादा अच्छा लग रहा था, बाकी ओवर लग रहे थे इसलिए मैंने नहीं लिए। बाकी साइड्स खाली हैं, आप देख सकते हैं चाहते हैं तो। और दोस्तों, ये देखिए पीछे आ गया है हमारे एयरपोर्ट्स का पूरा सिस्टम और यहाँ पे कुछ फीचर्स हैं। तो चलिए दोस्तों, इन्हें अनबॉक्स करते हैं। दोस्तों, एप्पल ने फिर से कमाल कर दिया है, बड़ा स्मूथ निकला है ये। तो दोस्तों, ये कुछ पेपर वर्क भी था, मैंने वो निकाल दिया। पहले मुझसे इंतज़ार नहीं हुआ एप्पल के एयरपोर्ट्स ऐसे वीडियो बनाने के लिए। एप्पल के एयरपोर्ट्स से मैंने जल्दी से खोल लिया था, इसलिए सॉरी दोस्तों। अगली बार ज़रूर मैं सैमसंग के एयरपोर्ट्स या नीडो के एयरपोर्ट्स या ईवो के एयरपोर्ट्स करूँगा। तो चलिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, इसमें हैं 2 एयरपोर्ट्स। ये रहे हमारे एयरपोर्ट। दोस्तों, ये थोड़े बड़े हैं, यानी कान कंफर्टेबल हैं। बड़े तो नहीं, खैर मैं मुँह से निकल गया, सॉरी दोस्तों। ये देखिए, अगर आप ये रहा बटन और ये हो गया ऑन। इसमें आवाज़ ही आती है पावर ऑन। दोस्तों, ये बड़े कमाल के हैं। और पावर ऑफ की भी आवाज़ आती है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, ये थे हमारे एयरपोर्ट। अब मैं आपको टेस्ट करके बताता हूँ कि ये कैसे थे। दोस्तों, इनकी बेस और वॉल्यूम बड़ी आला है। दोस्तों, आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है डाउन देयर, आप जाके देख सकते हैं और इन्हें ख़रीद सकते हैं। और सब्सक्राइब कीजिएगा। इन 10 सेकेंड आई विल वेट। डाउन देयर, डाउन देयर। दोस्तों, आपने सब्सक्राइब कर दे। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड कमेंट दिस वीडियो। आई विल कम नेक्स्ट टाइम। अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।